मैं प्रणाली शशिकांत बोरकर आज यहाँ पे गुड डॉट वेज मीट बनाने जा रही हूँ। उसके लिए लगने वाला साहित्य ये है। 2 मीडियम साइज के प्याज, हरी मिर्ची 2 से 4, अदरक लहसुन का पेस्ट, टोमेटो, हरा धनिया, ये कोकोनट का पिसा हुआ, 2 तेजपान की पत्ती, जीरा, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और स्वादानुसार नमक। सबसे पहले हम प्याज को भून लेंगे। प्याज ब्राउन होने के बाद उसमें मिर्ची डाल देंगे। उसको अच्छी तरह से ब्राउन होने के बाद उसमें कोकोनट का खीस डाल देंगे। बंद कर देंगे। तेल गरम करेंगे। राइस ब्रांड ऑयल RCM। इस ऑयल में हम ये वेज मीट फ्राई करेंगे 2 से 3 मिनट तक। जिस ऑयल में हमने वेज मीट फ्राई किया है उसी ऑयल में हम थोड़ा सा जीरा भूंजेंगे। अभी इसका मसाला बनाएंगे। तेजपान की 2 पत्तियां, होने के बाद हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट भूनेंगे। और उसी के साथ प्याज और टमाटर मिर्ची का पेस्ट भी इसमें डालेंगे। इसके बाद हम स्वाद अनुसार मिर्ची पाउडर डालेंगे, RCM मिर्ची पाउडर। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। और अच्छे से पकने देंगे। स्पून गरम मसाला, जब इस ग्रेवी पकने के बाद उसका ऑयल छूटता है तो मसाला पक गया समझ जाना चाहिए। और फिर उसके बाद उसमें ये गुड डॉट वेज मीट मिलाना चाहिए। मिक्स कर लेंगे।
अभी ये वेजिटेरियन मीट पूरा तरीके से बनके तैयार है। अब आप इसे रोटी या चावल के साथ परोस सकते हैं। साथ में ही इसमें हम स्वादानुसार नमक मिलाएंगे। और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालेंगे ऊपर से। और इसको अच्छे से मिलाएंगे।